मैं हूं नफीसा खान और आप देख रहे हैं बोल्ड स्काई। आजकल लोगों को घर के खाने से ज़्यादा बाहर का फास्ट फूड पसंद आता है, जिस वजह से लोगों में पेट से जुड़ी कई तरह की समस्याएं हो जाती हैं। खाने पीने की इन्हीं आदतों की वजह से कई बार बच्चों में दस्त, उल्टी और पेट दर्द, तो वहीं बड़ों में सीने में जलन, पेट दर्द और खट्टी डकार की समस्या देखी जाती है। इसीलिए हमने सोचा कि क्यों ना आज आपको खट्टी डकार दूर करने के कुछ घरेलू आसान से नुस्खे बताए जाएं। तो शुरुआत करते हैं और बात करते हैं दही से। खट्टी डकार आने पर दही का सेवन करने से आराम मिलता है, क्योंकि दही में लैक्टिक एसिड होने की वजह से ये खट्टी डकार की समस्या को आसानी से ठीक कर देता है। इसके अलावा दही में एंजाइम्स और कई तरह के प्रोटीन भी होते हैं। बात करेंगे सौंफ मिश्री की। अगर आपको अक्सर खट्टी डकार की समस्या होती है तो मिश्री और सौंफ का इस्तेमाल इस समस्या से हमेशा के लिए आपको राहत दिलाएगा। सौंफ में कई तरह के एंटीऑक्सीडेंट और मिनरल पाए जाते हैं जो पाचन की प्रक्रिया को तेज करते हैं। खट्टी डकार की समस्या से राहत के लिए रोज़ाना खाना खाने के बाद आधा चम्मच सौंफ और आधा चम्मच मिश्री खाएं, आपको तुरंत आराम मिलेगा। बात करते हैं नींबू की। नींबू पानी भी खट्टी डकार से राहत पाने में मददगार होता है। नींबू में एसिडिक गुण होते हैं, ये पेट को ठंडा रखने का काम करते हैं। खाने के 15 मिनट बाद अगर आप 1 ग्लास पानी में आधा नींबू निचोड़ कर पी लें तो इससे खट्टी डकार की समस्या से आपको राहत मिलेगी। बात करेंगे काला नमक की। काला नमक पाचन के लिए बेहद फायदेमंद है। खट्टी डकार की समस्या में काला नमक और जीरे के प्रयोग से तुरंत आराम मिलता है। 100 ग्राम जीरे को तवा या फ्राइंग पैन में भून लें और फिर बारीक पीस लें। रोज़ खाने के बाद 1 ग्लास पानी में आधा चम्मच भुने जीरे का पाउडर और आधा चम्मच काला नमक मिलाकर पिएं। इससे आपको काफ़ी ज़्यादा आराम मिलेगा। बात करेंगे सबसे आखिर में पुदीने की। डॉक्टर की माने तो पुदीना खट्टी डकार में बेहद असरकारक है, क्योंकि पुदीने की तासीर ठंडी होती है, इसीलिए ये पाचन की प्रक्रिया को तेज़ करता है और पेट को भी ठंडा करता है। तो अभी हमने आपको बताया कि खट्टी डकार से अगर आप परेशान हैं तो इस परेशानी को आप कैसे बेहद ही आसान उपायों से दूर कर सकते हैं। तो अब से अगर आपको कभी खट्टी डकार की समस्या से दो चार होना पड़े तो इन उपायों को एक बार ज़रूर आजमाइएगा। इसी खास जानकारी के साथ चाहते हैं आपसे इजाज़त। बहुत जल्द मिलेंगे। फिलहाल अभी के लिए बोल्ड स्काई पर बस इतना ही।